वाह, ये कोई पटाखा है? जो हुक्म मेरे आका, अब खुलेंगे स्वर्ग के द्वार, होंगे आपके सपने साकार, क्योंकि मैं हूँ लॉन्ग जू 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 जू। ओह, ये तो छोकरा निकला। मेरा काम और आसान हो गया। देखो, तुम यही सोच रहे हो ना, क्या मेरी आंखें मुझे धोखा दे रही है? एक बड़ा सा शक्तिशाली जादुई विश ड्रैगन, क्या ये सब असली है? क्या जादू सच में असली है? देखा, सब असली है। तो अपना टाइम खोटी मत करो, और मांगता है क्या ये बोलो।